हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका कृष्णा होम्योपैथी चैनल में। आज हम जानेंगे वायरल फीवर के बारे में। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप लोग कॉपी पेन को अपने पास में रखिए ताकि आप लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट को नोट डाउन कर सकें। इन दिनों वायरल फीवर बहुत कॉमन हो गया है और इसे ट्रीट करने के लिए आप लोग बहुत सारी एलोपैथी मेडिसिन को लेते हैं जो कि आपकी लीवर और किडनी को डैमेज करती है। आप लोगों को एलोपैथी दवाइयों की जगह पर होम्योपैथी दवाई को लेना चाहिए, क्योंकि होम्योपैथी मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, जिसकी वजह से ये आपके लीवर और किडनी को डैमेज नहीं करेंगी और आपकी प्रॉब्लम को भी बहुत अच्छे से सॉल्व करेगी। तो चलिए जानते हैं वायरल फीवर के बारे में, प्लस उससे जुड़ी होम्योपैथी दवाइयों के बारे में जो आपके वायरल फीवर को ट्रीट करने में हेल्प करेंगी। देखिए, वायरल फीवर में और कॉमन कफ और कोल्ड जैसे फीवर में डिफ्रेंशिएट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। हालांकि दोनों के सिम्टम सेम होते हैं, लेकिन एक दो ऐसे सिम्टम होते हैं जिससे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये वायरल फीवर है या फिर कॉमन कफ और कोल्ड वाला फीवर है। फॉर एग्जाम्पल, वायरल फीवर होगा तो वो 103, 104 तक भी चला जाएगा, जबकि कॉमन फीवर के अंदर बॉडी का टेम्परेचर 101 के अंदर ही रहता है। बाकी अगर कफ और कोल्ड की बात करें तो ये दोनों में होता है। हेडेक आपको दोनों में ही होगा, बॉडी पेन थोड़ा बहुत दोनों में ही होगा। अगर बॉडी पेन सीवियर है तो ज़्यादा चांसेस है कि आपको वायरल फीवर है। इसके अलावा वायरल फीवर के पेशेंट को नोज़िया, वॉमिटिंग प्लस डायरिया जैसी प्रॉब्लम हो जाती है। और एक और इम्पॉर्टेंट सिम्टम है जिससे आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपको वायरल फीवर है या कॉमन फीवर। अगर आपको वायरल फीवर होगा तो आपकी फैमिली मेम्बर में किसी न किसी को ये ज़रूर स्प्रेड होगा, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी फैलता है। अगर ऐसा नहीं हो रहा तो आपको कॉमन फीवर है। तो चलिए अब जानते हैं उन मेडिसिन के बारे में जो वायरल फीवर को ट्रीट करने में बहुत अच्छी मानी जाती है। ये मेडिसिन ना सिर्फ आपकी वायरल फीवर को ट्रीट करेगी, अगर आपको कॉमन फीवर भी है तो उसे भी ट्रीट करेगी, क्योंकि होम्योपैथी की दवाई बीमारी देखकर नहीं दी जाती, सिम्टम देखकर दी जाती है। अगर आपको फीवर है, बॉडी पेन है, कफ और कोल्ड जैसी प्रॉब्लम है तो आपकी ये प्रॉब्लम इन दवाइयों से ईजिली सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको वायरल फीवर हुए 24 घंटे भी नहीं हुए हैं तो उस कंडीशन में सबसे अच्छी मेडिसिन है एकोनाइट। एकोनाइट मेडिसिन तब वर्क करती है जब किसी को सडन कोई प्रॉब्लम हुई हो। फॉर एग्जांपल, अगर आप लोग बाहर गए हैं और आपके घर में आते आते ही आपको बुखार हो जाए, जुकाम हो जाए, तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए अगर आप एकोनाइट मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम एक दिन के अंदर ही सॉल्व हो जाएगी। एकोनाइट के पेशेंट की कंप्लेन हमेशा एक्सट्रीम पर होती है, यानी उनको फीवर 103, 104 के आसपास होगा, प्लस उनकी पूरी बॉडी में पेन होगा। इसके अलावा एकोनाइट का जो पेशेंट होगा वो मेंटली बेचैन होगा। तो इन सारी कंडीशन में आप एकोनाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं 30 पोटेंसी में। आपको सिर्फ 2 ड्रॉप देनी है दिन में 3 बार। आपकी प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन इस मेडिसिन की एक ही कंडीशन है, आपकी प्रॉब्लम 24 घंटे से ज़्यादा पुरानी ना हो। अगर वायरल फीवर 1 से 2 दिन पुराना है और फिर आपके पास पेशेंट दवाई लेने के लिए आता है तो आप एकोनाइट का इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये दवाई उस कंडीशन में अच्छा इफेक्ट नहीं देगी। होम्योपैथी की नेक्स्ट मेडिसिन है यूपोटोरियम। ये मेडिसिन फीवर को ट्रीट करने के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। तो अगर आपको किसी भी कारण से फीवर हो गया है और आपकी बॉडी में भी पेन है तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए आपको यूपोटोरियम मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। आप इसकी 30 पोटेंसी को लेंगे दिन में 3 बार, 2 ड्रॉप। इससे आपका फीवर बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा और आपकी जो बॉडी पेन की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। वायरल फीवर जब भी होता है आपकी बॉडी में वीकनेस भी होती है, तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए आपको होम्योपैथी की जेलसीमियम मेडिसिन को लेना है। आप इसकी 30 पोटेंसी को लेंगे दिन में 3 बार, 2 ड्रॉप। बस इतना याद रखिएगा, होम्योपैथी की 2 दवाइयों के बीच में कम से कम 15 से 20 मिनट का गैप रखना है। इससे ये दवाई बहुत अच्छे से वर्क कर पाएगी। होम्योपैथी की जेलसीमियम मेडिसिन वायरल फीवर की वजह से जो कमजोरी आपकी बॉडी में आ जाती है उसे ट्रीट करेगी। ये ड्राउजीनेस, डलनेस के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। तो जब भी आपको किसी भी बीमारी के बाद कमजोरी आ जाए, उस कंडीशन में आप जेलसीमियम मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये उस कमजोरी को बहुत अच्छे से ट्रीट करती है। देखिए, एकोनाइट का जो पेशेंट होगा उनको ठंड में रहने पर आराम आएगा और गर्म चीज़ों से उनकी प्रॉब्लम बढ़ेगी। लेकिन इसके ठीक अपोजिट एक और कंडीशन है, जब पेशेंट को गर्मी से आराम आए और ठंड में रहने से उनकी प्रॉब्लम बढ़े,
तो उस कंडीशन में आपको आर्सेनिक एल्बम मेडिसिन को सिलेक्ट करना है। आर्सेनिक के जो पेशेंट होंगे वो थोड़ा थोड़ा पानी पिएंगे, उनको प्यास तो लगेगी लेकिन वो ठंडे पानी की प्यास होगी और वो उसे थोड़ा थोड़ा करके ही पी पाएंगे। प्लस ऐसे पेशेंट का जो नेज़ल डिस्चार्ज होगा उसकी वजह से उनको जलन होगी। इससे भी आपको क्लू मिल जाएगा कि ये पेशेंट आर्सेनिक एल्बम का है। आर्सेनिक एल्बम मेडिसिन भी वायरल फीवर के लिए अच्छी मानी जाती है क्योंकि ये एंटी माइक्रोबियल ड्रग है। ये आपकी बॉडी को बैक्टीरिया, वायरस, फंगस इन सब से बचाती है। तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन अगर पेशेंट को गर्म चीज़ों से आराम आए और ठंडी चीज़ों में जाने से उनकी प्रॉब्लम बढ़े। प्लस ऐसे पेशेंट के जितने भी डिस्चार्ज होंगे वो ऑफेंसिव होंगे। ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्लू है जिससे आप इजीली पहचान सकते हैं। कई बार ऐसी कंडीशन भी आती है जब आपको फील हो जाता है कि आपको फीवर होने वाला है, उससे पहले ही आपको रनिंग नोज की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। उस कंडीशन में फीवर ना हो और आगे आपके सिम्टम ना बढ़े, इसके लिए आपको होम्योपैथी की एलियम सीपा दवाई को लेना चाहिए। एलियम सीपा की आपको मदर टिंचर लेनी चाहिए 15 ड्रॉप आधे कप गुनगुने पानी के अंदर। ऐसा करने से आपकी बॉडी में सिम्टम आगे नहीं बढ़ेंगे, आपकी प्रॉब्लम वहीं पर शांत हो जाएगी। आई एम श्योर आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन तो आ रहा होगा कि क्या कोई ऐसी दवाई है जिससे आप वायरल फीवर से खुद को प्रिवेंट कर सकते हैं। यानी अगर आपके फैमिली मेम्बर में किसी को भी वायरल फीवर हो जाए तो बाकी के फैमिली मेम्बर कैसे प्रोटेक्ट रह सकते हैं। वायरल फीवर से प्रिवेंट करने के लिए होम्योपैथी में एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल आपको तुरंत करना चाहिए अगर घर में किसी को भी वायरल फीवर हो जाए तो। उस मेडिसिन का नाम है इन्फ्लुएंजियम। आपको इसकी 200 पोटेंसी को लेना है। अगर किसी को भी घर में कभी भी वायरल फीवर हो जाए तो उस कंडीशन में आपको पेशेंट को भी इसके 5 ड्रॉप देने हैं दिन में 3 से 4 बार, और बाकी के फैमिली मेम्बर भी खुद को प्रिवेंट करने के लिए इसके 3 से 4 ड्रॉप दिन में 3-4 बार लें। ऐसा करने से उनको वायरल फीवर नहीं होगा, प्लस जिनको वायरल फीवर है वो धीरे धीरे करके सॉल्व हो जाएगा। बाकी होम्योपैथी में ऐसे बहुत सारे मदर टिंचर है जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं, जैसे गिलोय का मदर टिंचर। इसका इस्तेमाल अगर आप लोग मौसम के चेंज होने पर करते हैं तो आपकी फैमिली में कभी भी वायरल फीवर जैसी प्रॉब्लम होगी ही नहीं, क्योंकि गिलोय के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे, ये एंटीपायरेटिक है। ये आपको फीवर से बचाती है, चाहे कोई भी फीवर हो। प्लस आपको तुलसी का मदर टिंचर लेना चाहिए। ये आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगा और डे टू डे होने वाली प्रॉब्लम से बचाएगा। ये एंटीपायरेटिक होती है, एंटी इन्फ्लामेटरी होती है, प्लस एंटी माइक्रोबियल होती है। यानी ये वायरस, बैक्टीरिया, फंगस के अटैक से हमारी बॉडी को बचाती है। तो जो लोग भी चाहते हैं उनको वायरल फीवर कभी भी ना हो, उन्हें तुलसी का मदर टिंचर लेना चाहिए। आप इसे डेली ले सकते हैं, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। प्लस अगर आपका फीवर 103, 104 है, उसे जल्दी से जल्दी सॉल्व करने के लिए चिरायता का मदर टिंचर भी ले सकते हैं। ये भी आपको होम्योपैथी में मिल जाएगा। आप आधे कप गुनगुने पानी के अंदर 10 ड्रॉप को दिन में 2 से 3 बार लें। ये बहुत कड़वा होता है लेकिन ये फीवर को ट्रीट करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसका इस्तेमाल बरसों से आयुर्वेद में भी किया जा रहा है। तो ये जितनी भी आपको मेडिसिन बताई हैं वायरल फीवर को ट्रीट करने के लिए, आपको इसे एक कॉपी में नोट डाउन करना चाहिए। अगर पेशेंट आपके क्लिनिक में आकर कंप्लेन करता है कि उनको बॉडी पेन की बहुत प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए आपको रक्सटॉक्स मेडिसिन को साथ में देना चाहिए। रक्सटॉक्स मेडिसिन स्पेशली बॉडी पेन को ट्रीट करने के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। सो फ्रेंड, आई होप आप लोग समझ गए होंगे आपको वायरल फीवर को कैसे ट्रीट करना है होम्योपैथी दवाइयों से। बाकी दवाइयों के अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। अगर आप लोगों को फीवर है, चाहे वो किसी भी कारण से हो, तो आपको हैवी फूड को नहीं लेना है, क्योंकि उस टाइम पर आपकी बॉडी वायरस से लड़ रही है। इस टाइम पर आप उसे हैवी फूड के द्वारा बिजी नहीं कर सकते। तो आपको लिक्विड डाइट लेनी है। आप सूप ले सकते हैं ताकि आपकी बॉडी अपना पूरा फोकस उस वायरस से लड़ने के लिए कर पाए। इस कंडीशन में जितना हो सके आपको लिक्विड डाइट पर रहना है। प्लस ऐसे खाने को चुनना है जो ईजिली डाइजेस्ट हो जाए। जैसे आप लोग खिचड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऐसी कंडीशन है, इस टाइम पर अगर आप लोग अपनी बॉडी को फ्री छोड़ेंगे तो आपकी प्रॉब्लम जल्दी जल्दी सॉल्व हो जाएगी। तो आई एम श्योर आप लोग समझ गए होंगे आपको फीवर में कैसी डाइट को फॉलो करना चाहिए। इस टाइम पर आपको देसी घी का इस्तेमाल करना चाहिए। ये आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करेगा
और आपको फीवर से लड़ने में हेल्प करेगा। सो फ्रेंड, आई होप आप लोगों ने आज के टॉपिक से काफ़ी कुछ नई बातें सीखी हो। अगर आप लोग इसी तरीके की और भी होम्योपैथी दवाइयों के बारे में जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। सो फ्रेंड, दैट इज़ इट फॉर द डे. I hope you like my session. If you really like it, then please subscribe it and share with your friends and family members. Till then, stay safe, stay healthy, have a good day.